सुबह का समय था। जंगल शांति में डूबा हुआ था। तभी अचानक आसमान में तेज गर्जना गूंजी। जानवर घबरा गए और इधर उधर भागने लगे। उसी पल एक फाइटर जेट जंगल के ऊपर से गुजरा। किसी को पता नहीं था कि उसे उड़ाने वाला कोई इंसान नहीं, बल्कि खुद शेर था। शेर ने फाइटर जेट उड़ाया और आसमान में ऊंची उड़ान भरी। उसकी उड़ान ने जंगल को यह एहसास दिलाया कि हिम्मत और ताकत की कोई सीमा नहीं होती। थोड़ी देर बाद जेट आगे बढ़ गया और जंगल में साहस की एक नई लहर दौड़ गई।